चलो भाई, तो मेंटल एबिलिटी के बारे में हम लोगों ने पिछले साल भी थोड़ी बहुत कुछ चीज़ें पढ़ी थी, थोड़ी बहुत नहीं, ऑलमोस्ट वी हैव डन इट 50 to 60% ऑफ द सिलेबस ऑफ मेंटल एबिलिटी. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, व्हाई आई एम स्टडिंग दिस मेंटल एबिलिटी? देर आर टू रीजंस फॉर दिस. रीजन नंबर वन इज द द रीजन नंबर वन इज द major reason. Reason number two is not so major reason, but yes, it is also a major reason. Reason number one is most of you would be appearing for NTSC exam this year. Okay, rather I would, if you believe, if you go by my saying, if my words matter to you, then all of you should appear in this in that NTSC exam. Getting selected or not getting selected is a different part of the game, but yes, you should appear in that exam. Now, in that exam, as I had already discussed few days back, there are two papers. One paper is of mental ability, that is called as MAT. One paper is of mental ability that is called as MAT, and this paper has a weightage of 100 marks. This paper has a weightage of 100 marks, and another paper that is called as SAT, that is an both the papers are objective. This paper is called as scholastic aptitude test. It has the questions from your science, some 40 questions from science, some 20 questions from mathematics, and 40 questions from social science. So this is the weightage of SAT, and again, this SAT is also of 100 marks, and this MAT is also of 100 marks. So overall, and the cutoff, if I could talk about the cutoff of Rajasthan, this Gujarat state, this cutoff goes more than 185, 186 out of 200. So if you have to score such a high marks, my dear friends, these 100 marks are going to play a decisive role. That is the first thing why I'm going to study MAT. Yeah, why you are going to study MAT. The second thing about MAT is that, see, we do exercise for our body. हम अपनी body के लिए exercise करते हैं, हम gym जाते हैं, हम दौड़ते हैं, हम भागते हैं, हम dieting करते हैं, everything we do. But we don't do anything for our mind. हमारे माइंड की एक्सरसाइज का क्या? सो दिस मेंटल एबिलिटी कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज मेंटल एक्सरसाइज. सो बेसिकली वी आर डूइंग दिस मेंटल एक्सरसाइज दैट कैन बी टॉक्ड ऑफ एज एन इनटेंजिबल बेनिफिट ऑफ दिस टॉपिक. बट इफ यू वॉन्ट टू आस्क द टेंजिबल बेनिफिट दैट वॉट इज द इमीडिएट रिजल्ट दैट आई एम गोइंग टू गेट, दैट इज द 100 मार्क्स. That is 100 marks. And I'm talking about stage one of the paper. Stage two of the paper is also the same. The pattern will be the same. The MAT will be of 100 marks. The SAT will be of 100 marks. But the difference will be that the questions will be of little bit higher level. ठीक है? तो stage two is normally conducted in the month of June, July, in the month of May or June. And stage one is conducted in the first week or in the second week of November. So we have to do it accordingly. Okay, so let us get started. Okay, so today we will be studying this MAT thing. So let us get started. Okay. The first chapter that we are going to cover is the alphabet test. The first chapter that we are going to cover is the alphabet test. If I talk about the sequence of the topics, what we are going to study in this chapter, let me wait for a minute. If I talk about the sequence of the topic, what we are going to study in this chapter, first of all, we will study about alphabetical orders. Then I will tell you something about this letter word problem. Then we will study about this alphabetical quibble. In the last, we will study about word formation by unscrambling the letters. And last but not the least would be the topic in which we will have word formation using the letters of the given word. Now, if I talk about the weightage of this topic in your exam, this is one of the simplest topic. This is one of the simplest topic having the direct questions. All you have to do is apply your head a little bit. Don't be carried away. आप एग्जाम में
dual आप while giving your exam don't be in the dual mindset की thinking about country's state of affairs or thinking about anything कि मेरे घर पे क्या हो रहा होगा, यहाँ क्या हो रहा होगा, वहाँ क्या हो रहा होगा, ऐसा कुछ मत सोचना. सिर्फ इस चैप्टर पे फोकस करोगे दिस चैप्टर वुड बी वेरी इजी. सो लेट अस गेट स्टार्टेड. बिफोर स्टार्टिंग दिस चैप्टर फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू tell you something about this alphabets A B C D. तो A B C D अपन बचपन से पढ़ते हैं. हमने यहाँ पे थोड़ा सा एडिशन कर दिया है. I have written the numbers in front of the below the alphabets. हम we all know that there are 26 letters in the English alphabet. This we all know that there are 26 letters in the English alphabet. Now what I have done is we will be studying the same alphabets in the next chapter also. But here what I would like you all to understand is the alphabets ke jo numbers hote hain, like A ka number, A is given the number 1, B is given the number 2, C is given the number 3, D is given the number 4 and so on. So is tarike se if I keep on carrying, if I go on, then I will find that Z is given the number 26, T is given the number 20, R is given the number 18, R is given the number 18, P is given the number 16, O is given the number 15, N is given the number 14. Now this is very important. This is very important. Aapko ye cheez hai, नींद में सोए रहो तो भी ये चीज याद होनी चाहिए. अगर कोई आपसे पूछे आधी रात को जगा के कि बेटा व्हाट इज द पोजीशन ऑफ डब्ल्यू, व्हाट इज द नंबर गिवन टू डब्ल्यू इफ द पोजीशन ऑफ ए इज 1, यू शुड से विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम दैट द पोजीशन ऑफ डब्ल्यू इज 23. बिकॉज द प्रॉब्लम विद दिस मैट इज, द प्रॉब्लम विद दिस मैट इज 90% ऑफ द क्वेश्चंस एवरीबॉडी इज एबल टू सॉल्व. There are some questions that are difficult, but 90% of the questions that everybody is able to solve. वो जो 10% questions होते हैं उसमें दो type की category होती है. दो 3% questions ऐसे होते हैं, like out of 100 there are 2-3 questions that nobody is able to solve. I will tell you about these questions as the course progresses. I'll tell you about these questions. And the rest 7% of the questions are, these are those questions that require little bit of more thinking than the usual thinking. Okay. So, but out of 100, there are 90 questions that everybody can solve. You, me, even a sixth class student who has studied this alphabet test once, he can also solve this. But the point is time. How much time you are going to solve one question, that is the most important thing while dealing with this subject that is called as math. Okay, chalo aage badhte hain. Let us begin the topic. Anybody having any doubt till now? Agar koi doubt hai to pooch le bhai. Nahi hai koi doubt, to let us now begin the topic. First of all, the first thing is alphabet order. Now, what happens in this alphabet order, sir? In this alphabet order, you have to arrange the given words in the order in which they are arranged in the dictionary. सभी लोगों ने dictionary तो देखा होगा. So, सभी लोगों ने डिक्शनरी तो देखा होगा. डिक्शनरी में कैसे वर्ड्स अरेंज होते हैं? पहले ए के वर्ड्स अरेंज, डिक्शनरी में जो वर्ड्स अरेंज होते हैं वो अल्फाबेटिकली अरेंज होते हैं. यहाँ पे जो फर्स्ट टाइप का जो प्रॉब्लम आती है, दैट इज व्हाई आई सेड इन द बिगनिंग दैट दिस चैप्टर इज अ केक वॉक. द फर्स्ट टाइप ऑफ द प्रॉब्लम दैट आई गेट इज अरेंजिंग द वर्ड्स इन द करेक्ट अल्फाबेटिकल ऑर्डर. नाउ दिस इज वेरी इजी, राइट? I can very easily do this. So if the question is saying that I have to arrange the given words in the alphabetical order, the words are sign, solid, seen, simple. Sign, solid, seen and simple. There are four words. You have to arrange the words in the alphabetical order. Now just follow me how you will do this. S तो सभी में कॉमन है तो S की कोई बात ही नहीं है. देन आफ्टर S C इज द लीस्ट नंबर, C इज हैविंग द लीस्ट नंबर, तो सबसे पहला जो वर्ड होगा डेट विल बी 3.
तो इफ यू लुक एट द 314. ऑप्शन, एक काम और करना, इन इन इस चैप्टर के क्वेश्चंस को करते वक्त हमेशा ऑप्शंस पे जरूर ध्यान देना। कई बार ऐसा होगा कि आप ऑप्शंस अगर आप मार्क कर दो, अगर आप ऑप्शंस के साथ चलोगे तो यू कैन एलिमिनेट द ऑप्शंस एंड यू कैन वेरी इजली गेट द रिजल्ट। सो पहला आपको वर्ड मिल गया थ्री, तो फर्स्ट द फर्स्ट वर्ड विल बी द थर्ड वर्ड दैट इज सीन। तो सीन तो है सारे ऑप्शंस में है, छोड़ दो। उसके आगे अगर हम बात करते हैं तो देन आई विल हैव आई, देन आई विल हैव आई बिकॉज आई की जो पोजिशन होती है डेट इज नाइन, और ओ की जो पोजिशन होती है डेट इज फोर्टीन, ठीक है, नहीं डेट इज फिफ्टीन। ओ की पोजिशन फिफ्टीन होती है, आई की पोजिशन नाइन्थ होती है। तो द सेकेंड लेटर विल बी, द सेकेंड वर्ड विल बी, इट विल बी ईदर वन, इट विल बी ईदर वन और इट विल बी फोर। तो या तो आपका ऑप्शन, तो आपका जो थर्ड वाला ऑप्शन है, आई मीन द थर्ड दिस द इट विल बी ईदर इट विल बी फर्स्ट वन और इट विल बी द फोर्थ वन। सो ईदर योर आंसर कैन बी 3131 समथिंग और 34 समथिंग। तो यहाँ पे भी सारे लेटर सेम है। थर्ड पे आते हैं, थर्ड लेटर इज ओ के बाद नेक्स्ट आई एम हैविंग जी और यहाँ पे आई एम हैविंग एम। तो नाउ आई गॉट डेट दिस विल बी 31, जो हमारा पैटर्न होगा डेट विल बी 31 बिकॉज एस सी इज एस सभी में कॉमन आया था, उसके बाद सी आ गया। तो फर्स्ट लेटर फर्स्ट वर्ड विल बी सीन, सेकेंड वर्ड विल बी साइन, सीन के बाद आया साइन बिकॉज साइन कम्स बिफोर दिस सिंपल। सो माय पैटर्न विल बी 3142 और माय आंसर विल बी ऑप्शन नंबर बी। आगे के दोनों को चेक करने की जरूरत ही नहीं है, जो होगा सो होगा, जाने दो उसे। आई डोंट केयर, आई हैव टू मार्क द आंसर एंड आई हैव टू मूव ऑन। सो माई करेक्ट आंसर विल बी इधर, इट विल बी 3142। सो दिस इज हाउ दिस पार्ट ऑफ द टॉपिक इज डन, डेट इज आई हैव टू अरेंज द वर्ड्स इन द सेम वे एज इन विच दे अकर इन द डिक्शनरी। ओके, समबडी रेज्ड हिज हैंड, प्लीज आस्क। द नेक्स्ट टॉपिक इज आई द नेक्स्ट टॉपिक द नेम इज द लेटर वर्ड प्रॉब्लम्स। The name of this topic is letter word problem. Now this is a very peculiar topic. इस टॉपिक पर हमको क्या करना होता है, वी हैव टू फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक एंड देन ओनली वी कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन, दिस द क्वेश्चंस ऑफ दिस टॉपिक इजीली। द क्वेश्चन इज सेइंग, देखो ध्यान से समझने की कोशिश करना, व्हाट इज द क्वेश्चन। द क्वेश्चन इज सेइंग हाउ मेनी पेयर्स ऑफ लेटर इन द वर्ड डेबल हैव as many letters between them as in the alphabet series। ऐसे कितने pair of letters हैं जिनके बीच में उतने ही letters हैं, जिनके बीच में उतने ही letters हैं जितना कि हमारे English alphabet की series में होते हैं। For example, एक example मैं बता देता हूँ, बाकी तो obviously आप ही लोगों को करना है। If I look at this example DABBLE, okay, if I talk about, if I take this B and if I take this E, if I'm taking this B and that E, then there are two letters between them. There are two letters between them. And in the English alphabet also, there are B, C, D and E. So there are two letters between them in the English alphabet. There are two letters between them in the given letter. That is why, my dear friends, one pair is there that I have seen. Now other pairs, आप लोगों को बताना है, जरा मुझे कैलकुलेट करके बताओ हाउ मेनी more than three. यहाँ पे हमने क्या किया, हमने सबसे पहले नंबर लेटर्स का करिस्पोंडिंग नंबर लिख दिया, देन आई विल काउंट द लेटर, देन आई विल काउंट द नंबर्स इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन वंस एंड इन द बैकवर्ड डायरेक्शन वंस। व्हाट आई मीन टू से इज, मैंने जब नंबर्स लिखा तो मुझे मिला डी का नंबर 4, ए का नंबर 1, बी का नंबर 2, अगेन द बी का नंबर 2, एल का नंबर 12 एंड ई का नंबर 5। नाउ आई विल स्टार्ट काउंटिंग। So when I started counting, 4 के बाद मेरे जो numbers आने चाहिए थे 5, 6, 7, 8, 9, ऐसा तो कुछ यहाँ पे हो नहीं रहा है, तो that is not going to be my case।
अब मैं ए के पास आया, वन के बाद मेरे को टू मिला, तो ए बी इज वन ऑफ माई पेयर। उसके बाद जब मैं आगे बढ़ता हूँ तो यहाँ थ्री है, कोई पेयर नहीं बनेगा, फोर है कोई पेयर नहीं, ट्वेल्व है कोई पेयर नहीं बन सकता है, फाइव यहाँ पे अगला जो पेयर बन रहा है वो ए ई बन रहा है, बिकॉज वन और फाइव के बीच में देर आर थ्री नंबर्स, और यहाँ पे भी ए और ई के बीच में देर आर फाइव अल्फाबेट्स, ए और ई के बीच में इन द इंग्लिश अल्फाबेट ऑल्सो देर आर फोर अल्फाबेट्स, थ्री अल्फाबेट्स, हियर ऑल्सो देर आर थ्री अल्फाबेट्स। ओके, तो ए ई इज ऑल्सो वन ऑफ माई पेयर। आगे बढ़ते हैं, फिर अब मैं इस वाले बी के पास आया, तो इस वाले बी के पास जब मैं आऊंगा, अगेन आई विल ट्राई टू मेक द पेयर्स टू थ्री फोर फाइव, एक पेयर मेरे को मिल रहा है बी ई, थ्री फोर फाइव बी ई एक पेयर मिल गया, फिर उसके बाद मेरे को और कोई पेयर मिला नहीं, देन आई विल कम टू दिस बी टू थ्री फोर, अगेन देर इज नो पेयर, देन आई विल कम टू दिस ट्वेल्व, ट्वेल्व के बाद अगर थर्टीन होता, फोर्टीन होता, फिफ्टीन होता तो शायद कोई पेयर बन जाता, ट्वेल्व के बाद तो यहाँ पे फाइव है, नंबर्स रिवर्स ऑर्डर में तो जाएंगे नहीं, तो इसीलिए ये पेयर मेरे को बन नहीं रहा है। ई के बाद तो कोई अल्फाबेट है ही नहीं, तो आई विल नॉट चेक ई। नाउ आई विल गो इन द बैकवर्ड डायरेक्शन, बैकवर्ड डायरेक्शन में जब मैं गया तो आई फाउंड दैट देयर इज वन पेयर बी टू थ्री फोर, टू थ्री फोर, आइडियली इट शुड बी टू थ्री फोर, यहाँ पे देर इज वन अल्फाबेट इन बिटवीन एंड देर इज वन अल्फाबेट इन बिटवीन बी एंड डी इन द इंग्लिश अल्फाबेट ऑल्सो, सो दिस इज वन पेयर, सो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी मोर देन थ्री। वन मोर थिंग, एज आई टोल्ड यू इन द बिगनिंग दैट यू हैव टू, यू कैन लुक एट द ऑप्शन ऑल्सो, कीप लुकिंग एट द ऑप्शन ऑल्सो, सिंस देर इज नो नन ऑफ दीज इन दिस क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में कोई नन ऑफ दीज नहीं है, इसीलिए हम क्या करेंगे, जैसे ही मुझे तीन मिला पेयर, आई विल मार्क द आंसर एज, आई मार्क द आंसर एज मोर देन थ्री। यहां पे इस निल से कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, निल मीन्स जीरो, निल मीन्स जीरो, दिस निल इज नॉट, दिस इज निल इज नॉट इक्वल टू नन ऑफ दीज, निल मीन्स जीरो, सो हियर योर आंसर, यू कैन मार्क योर आंसर वंस यू गॉट द थ्री पेयर्स, एंड फोर आंसर में नहीं है। अगर बेटा फोर ऑप्शन में होता और मोर देन थ्री भी ऑप्शन में होता तो फिर आपको चेक करना पड़ता, लेकिन अगर फोर ऑप्शन में नहीं है और मोर देन थ्री लिखा हुआ है तो सीधे आंसर मार्क करो और आगे बढ़ो, ठीक है। चलो सॉल्व द नेक्स्ट क्वेश्चन एंड टेल मी द आंसर। जो लोग डी बता रहे हैं वो बताओ व्हाट आर द पेयर्स, सर ए डी पी आर ए ई, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ए डी पी आर एंड ए ई, ए ई, यस सर, ए ई, ठीक है ए ई, ठीक है, ए डी ए ए डी पी आर दिस वन एंड ए ई दिस वन, ठीक है। द वन हु वाज टेलिंग द ऑप्शन आंसर एज टू, कैन यू प्लीज टेल मी व्हाट आर द पेयर्स दैट यू गॉट, समबडी वाज सेइंग द आंसर एज टू, हां सर वो मैंने पेयर रीचेक की तो पी आर आ रहा था, ठीक है ठीक है, ओके, सो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी ऑप्शन नंबर डी दैट इज थ्री, सो आई एम नॉट सॉल्विंग दिस क्वेश्चन, द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी ऑप्शन नंबर डी दैट इज इक्वल टू थ्री। नाउ लेट अस मूव फर्दर, अगले टाइप का क्वेश्चन करते हैं, द क्वेश्चन इज सेइंग नंबर ऑफ लेटर्स स्किप्ड इन बिटवीन एडजेसेंट लेटर्स, नंबर ऑफ लेटर्स स्किप्ड इन बिटवीन एडजेसेंट लेटर इन दिस सीरीज इंक्रीजेस बाय वन, which of the following alternative observes this rule, chalo solve it, sir option a, sir pty, everybody is saying that the answer will be kmpty, dekho ab yahan pe agar aap numbers likhoge to it will unnecessarily result in wastage of time, kyun sir, kyunki mujhe pata hai k ke baad l aata hai, l ke baad m aata hai, m ke baad no aata hai, फिर P आता है, फिर मेरे पास Q R S आता है, फिर T आता है, देन U V W X ये चार आते हैं, फिर Y आता है,
क्वेश्चन भी तो यही बोल रहा था दैट द नंबर ऑफ लेटर्स स्किप्ड इन बिटवीन एडजेसेंट लेटर्स इन द सीरीज इज इंक्रीजिंग बाय वन. यहाँ पे एक लेटर स्किप हुआ, यहाँ पे दो हुए, यहाँ पे तीन हुए, यहाँ पे चार हुए, तो फाइनली दिस विल बी माई आंसर. एक आंसर मिल गया, इसके आगे चेक करने की जरूरत नहीं है, टाइम वेस्ट करने की आवश्यकता नहीं है. एक ऑप्शन मिल गया, आगे बढ़ो. एक केस ये आ सकता है कि सर व्हाट इफ अगर पहला ऑप्शन नहीं होता आंसर तो क्या करते सर? तो क्या करते, दूसरे ऑप्शन के पास जाते, क्विकली चेक करते, दूसरे ऑप्शन के पास आओ. सेकंड और फोर्थ तो डायरेक्टली एलिमिनेट हो जाएगा क्योंकि इसमें आई और जे एक साथ दिखाएं. एग्जैक्टली सेकंड और नहीं, ऐसा भी तो हो सकता है कि पहले में एक भी नहीं. क्यों भाई, ये क्यों नहीं हो सकता? आई जे देन एल देन एम एन ओ, ये भी तो एक सीरीज हो सकती है ना यार. ऐसा नहीं है कि ये डायरेक्टली एलिमिनेट हो जाएगा. जीरो देन वन देन टू, इस तरीके से भी तो आपके लेटर्स एलिमिनेट हो सकते हैं. सर पर आई जे के तो कैसे लिखा जा सकता है? अच्छा हाँ, आई जे के नहीं लिखा जा सकता. हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, आई जे के नहीं लिख सकते. ओके फाइन, ये मान लिया मैंने कि सेकेंड ऑप्शन कैन बी एलिमिनेटेड वेरी इजली. यस डेफिनेटली. सर फोर्थ वाला भी हो जाएगा, उसमें भी आई जे के है लास्ट थ्री. हाँ फोर्थ वाले में भी भाई लास्ट में आई जे के है. वेरी गुड, चलो आगे बढ़ते हैं. ओके नेक्स्ट इज क्विबल. अब सर ये क्विबल क्या होता है? सर पहले तो बात को समझने की कोशिश करते हैं कि बात को सुनो भाई क्या बोल रही है. सर व्हाट इज दिस क्विबल? क्विबल इज अ सीरीज. क्विबल इज द सीरीज, कोई अल्फाबेटिकल सीरीज हो सकती है, कोई अल्फा न्यूमेरिकल सीरीज हो सकती है, कोई कैपिटल लेटर्स में अल्फाबेट लिखे होंगे, स्मॉल लेटर्स में अल्फाबेट लिखे होंगे, इस टाइप की सीरीज होगी. बेसिकली यहाँ पे होगा क्या कि आपको एक सीरीज दी हुई होगी, उस सीरीज के हिसाब से आपको कुछ सवाल दिए होंगे, आपको उन सवालों को सॉल्व करना है. भाई सवाल हुआ नहीं कि आंसर आने लगे? गुड. यहाँ पे क्या करना होगा कि आपके पास एक सीरीज दी होगी, सीरीज के हिसाब से आपको कुछ सवाल दिए होंगे और उन सवालों को आपको सॉल्व करना है. ठीक है, करना क्या है फिर से एक बार समझ लो भाई, उसके बाद फिर सवाल सॉल्व करते. देखो सवाल सॉल्व करना बहुत आसान है, बट द थिंग इज रीजनिंग के क्वेश्चन में मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स व्हाई दे डू मिस्टेक, द रीजन इज दे डोंट रीड द इंस्ट्रक्शंस केयरफुली. भैया प्रभु पहले इंस्ट्रक्शन तो पढ़ लो क्या बोल रहा है, उसके बाद उनकी बात समझ लेना कि व्हाट दे आर सेइंग. पहले उनकी बात तो समझ लो कि व्हाट दे आर डूइंग, देन वी विल डू व्हाट एवर इज बीइंग आस्क्ड. सी द क्वेश्चन इज सेइंग इन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन जनरली अ लेटर सीरीज इज गिवन. ठीक है, बी इट द इंग्लिश अल्फाबेट फ्रॉम ए टू जेड और जेड टू ए, द कैंडिडेट इज रिक्वायर्ड टू ट्रेस द लेटर सेटिस्फाइंग द सर्टेन गिवन कंडीशन as regards their position in the given sequence or the sequence obtained by performing the certain given operation on the given sequence. ठीक है सर, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, यही बात जो हम लोगों ने जो मैंने आप लोगों को बताई. Okay, I found it. यही बात जो मैंने आप लोगों को बताई यही बात मुझे करनी है. ठीक है, now let us move to the question is saying if the alphabet series is written in the reverse order, which of the following will be the seventh letter to the left of eighth letter from your right? Which of the following would be the seventh letter to the left of eighth letter from your right? Take your time and solve the baat ko. इसमें ऐसा बोला गया है कि इफ द अल्फाबेट सीरीज इज रिटन इन द रिवर्स ऑर्डर. रिवर्स ऑर्डर मतलब सबसे पहले जेड को लिखेंगे, उसके बाद ए को लिखेंगे, दैट इज द रिवर्स ऑर्डर. देन विच ऑफ द फॉलोइंग विल बी द सेवेंथ लेटर टू द लेफ्ट ऑफ एट्थ लेटर फ्रॉम योर राइट. मेरे राइट से यानी कि ए से एट्थ लेटर कौन सा है? एच है. ए के बाद अगर ए की पोजीशन फर्स्ट है तो एच की पोजीशन क्या थी? एट थी, अभी थोड़ी देर पहले बताया था. अब इस एच का राइट ये है, लेफ्ट ये है, और बोल रहे हैं कि सेवेंथ लेटर टू द लेफ्ट ऑफ एच, यानी कि बेसिकली दे आर आस्किंग मी
दे आर आस्किंग मी 15th लेटर ऑफ द अल्फाबेट, और 15th लेटर ऑफ द अल्फाबेट क्या होता है, दैट इज ओ. 15th कैसे आया सर, 8 प्लस 7 इज इक्वल टू 15. बेसिकली दे आर आस्किंग मी अबाउट द 15th लेटर एंड द 15th लेटर विल बी ओ. सो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी ऑप्शन नंबर सी, दैट इज ओ. बात समझ में आई, नहीं समझ में आई तो बताओ, फिर से बताता हूं. नहीं आई लगता है, फिर से सुनो, फिर से सुनो क्या बोल रहे हैं. दे आर सेइंग इफ द अल्फाबेट सीरीज इज रिटन इन द रिवर्स ऑर्डर. रिवर्स ऑर्डर मतलब मैं सबसे पहले जेड लिखूंगा और उसके बाद मेरा जो लास्ट वाला लेटर होगा वो ए होगा. यहां तक कि सभी लोगों को क्लियर है, से यस और नो. यस सर. यहां तक सभी लोगों को क्लियर है. अब आगे सुनो, आगे क्या बोलते हैं. विच ऑफ द फॉलोइंग वुड बी will be seventh letter to the left of eighth letter from your right. तो सबसे पहले मैं अपने right से eighth letter के पास जाऊंगा. भाई यही तो बोल रहा है, seventh letter to the left of eighth letter from your right. तो सबसे पहले मैं अपने right से eighth letter के पास गया. यहां पे मैं आया तो इस letter के reference में मैं बात करूं तो this is right and this is left. अब यहां से मुझे सेवन पोजिशन और जाना है तो यहां पे मैं आ जाऊंगा. सो बेसिकली दिस विल बी द 15th लेटर ऑफ माई अल्फाबेट, एट्थ ये और आठ ये और सात और, तो आठ प्लस सात पंद्रह ही होता है ना भाई. तो दिस विल बी माई 15th लेटर ऑफ माई अल्फाबेट. तो 15th लेटर ऑफ माई अल्फाबेट सीरीज इज ओ. सो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी व्हाट, बोलो यार. ओ. समझ में आ गया. ठीक है, अच्छी बात है. नहीं आया हो तो फिर बताओ, फिर बताऊंगा, लेकिन समझो. देखो इस क्वेश्चन को, अब अगर इसमें क्या किया हमने, आई जस्ट फोकस्ड ऑन द फोर्थ एट्थ एंड द ट्वेल्थ लेटर एंड लास्ट के फोर को मैंने छोड़ दिया. देखो द एग्जामिनर्स आर वेरी क्रूअल. हो सकता है आपको 20 लेटर्स का वर्ड दे दे, हो सकता है आपको 24 लेटर्स का वर्ड दे दे, हो सकता है आपको 28 लेटर्स का वर्ड दे दे, लेकिन आपको फोकस सिर्फ फर्स्ट 12 पे ही करना है. दिस इज ए 16 लेटर वर्ड्स, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन मुझे उससे कोई मतलब नहीं है. अच्छा अब मैं अगर आपसे एक सवाल पूछूं कि सर यहाँ पे अगर राइट एंड कर देता मैं तो क्या होता. अगर मैं यहां पे राइट एंड कर देता, पूरा का पूरा सवाल सेम होता, तो मेरा क्या आंसर होता, जरा आप लोग बताइए. सर ओ. ओ होता. सर ओ होता, क्योंकि उस केस में मुझे आठवें लेटर, उस केस में मुझे फिफ्थ लेटर से मतलब होता. ट्वेल्थ फ्रॉम द राइट एंड, दैट मींस आई वाज इंटरेस्टेड विद द फिफ्थ लेटर ऑफ माय सीरीज बिकॉज There are total 16 letters in the series. 12th from the right end will be 5th from the left end. इस concept को अपन बाद में discuss करेंगे. In the next chapter probably. See that there are lot of concepts. उनका different applications आता है, तो that concept also I will explain you in the next chapter. फिलहाल के लिए अभी इतने से ही काम चला लेते हैं. Next topic is वर्ड फॉर्मेशन बाई अनस्क्रैम्बलिंग द लेटर. भाई इफ यू टेक माई ओपिनियन, दिस इज द टफेस्ट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर. क्यों? क्योंकि आपके पास जो वर्ड आएगा वो कैसा वर्ड आएगा वो आप नहीं बता सकते हो. मैं भी नहीं बता पाता हूं, मेरे को इतना टाइम हो गया पढ़ाते हुए. कई बार ऐसा होता है कि कोई ऐसे वर्ड्स आ जाते हैं जो कि इट्स वेरी डिफिकल्ट टू टेल. उस केस में फिर मैं क्या करता हूँ, सिंस आई एम ए टीचर, एज ए टीचर आई हैव सम लिबर्टीज, उस केस में क्या करता हूँ, मैं एक एक ऑप्शन के पास जाता हूँ. भाई ऑप्शन नंबर वन, लेट मी ट्राई टू मेक ए वर्ड. ऑप्शन नंबर टू, लेट मी ट्राई टू मेक ए वर्ड. ऑप्शन नंबर थ्री, ऑप्शन नंबर फोर, आई गो टू डिफरेंट ऑप्शन, देन आई मार्क वन ऑप्शन एज द करेक्ट ऑप्शन. आप लोगों के पास ना ही इतना टाइम होगा, ना ही इतनी आप लोगों के पास लिबर्टी है. आपके पास अगर एग्जाम में ऐसा कोई सवाल आता है, अगर एग्जाम में कोई ऐसा सवाल आता है जिसका आंसर आपको 30 सेकंड्स के अंदर नहीं मिल रहा है, लीव दैट क्वेश्चन एंड प्रोसीड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन.
2 घंटे में 100 सवाल करने होते हैं बेटा, बहुत टाइम होता है, टाइम की कोई किल्लत नहीं होगी। लेकिन अगर शुरुआत के आधे घंटे में या शुरुआत के 15 मिनट में आपको कोई ऐसा सवाल मिल गया जिसने आपका टाइम खा लिया, तो आपका रेस्ट ऑफ द पेपर विल गेट स्पॉइल्ड। मैं अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से ये बातें बोल रहा हूँ आपको। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो वर्ड्स होते हैं, जो लेटर्स होते हैं, वो आगे पीछे आगे पीछे लिखे हुए होते हैं। आपको इन वर्ड्स को अरेंज करके एक मीनिंगफुल वर्ड बताना है। पहले एग्जाम्पल की मैं बात करूं तो इस एग्जाम्पल में द मीनिंगफुल वर्ड इज कमिंग आउट टू बी हेवी। मुझे पता है, आंसर पता है आप लोगों को, द मीनिंगफुल वर्ड इज कमिंग आउट टू बी हेवी। अभी एग्जाम्पल में दूंगा, एक टफ एग्जाम्पल दूंगा, फिर बताना जरा क्या होगा आंसर। द मीनिंगफुल वर्ड इज कमिंग आउट टू बी हेवी, तो देख लो कौन सा आंसर है। 3, 5, 2 सर, सी वाला। 3, 5, 2, 1, 4 थर्ड ऑप्शन। 3, 5, 2, 1, 4 That will be the option. यहाँ पे सर, can I take the help of options? Yes, you can take the help of options. इधर अगर option number 2, see from here also you can do something. You can do something and you can utilize your time. You can save your time. अगर आपको heavy word नहीं दिखता है तो आप option से start कर सकते हो। मुझसे कोई पूछेगा कि सर, अगर मान लो आप मुझसे पूछो कि सर फ्रॉम विच ऑप्शन वुड यू हैव स्टार्टेड, अगर आपको हेवी वर्ड नहीं दिख रहा होगा तो सर मैं उस केस में मैंने ऑप्शन नंबर बी या सी से स्टार्ट किया होता। क्यों बी या सी से स्टार्ट किया होता? क्योंकि इन ऑप्शंस के सही होने की प्रोबेबिलिटी 50% है। या तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा या तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा, बिकॉज द स्टार्टिंग लेटर एंड द एंड लेटर इन दिस आर सेम। एक स्टार्टिंग लेटर इन एवरीवन इज इन ऑल ऑफ दिस ऑप्शंस इज एच एंड द एंडिंग लेटर इज वाई। तो यहां पे देयर आर गुड चांसेस दैट आई वुड बी एबल टू मार्क माय आंसर करेक्टली, बट हो सकता है ना भी मार्क कर पाऊं, तो उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। हो जाते हैं, एक आध छोटी मोटी गलतियां हो सकती हैं, उससे घबराने वाली कोई बात है नहीं। बट यस, विथ प्रैक्टिस यू विल डेफिनेटली बी एबल टू solve the questions. Now this is the easiest part of this chapter. Easiest part of this chapter. Kya hai sir? Why you are so excited? Why you are saying that this is the easiest part of this chapter? My dear friend, because yahan pe aapko kya karna hai? Aapko sirf aur sirf letters banane. Dekho, pichle mein kya tha? Letters ulte seedhe diye hue the. Aapko ek meaningful word banana tha. Yahan pe kya hai? Yahan pe aapke paas letters diye hue hain. Ek word diya hua hai. Uske kuch letters mein se aapko ek word banana hai. ठीक है, अब देखो पहला क्वेश्चन की बात करते हैं। ए मीनिंगफुल वर्ड स्टार्टिंग विथ ए, उस वर्ड का जो पहला लेटर है डेट इज ए, इज मेड फ्रॉम द फर्स्ट सेकेंड फोर्थ एंड फिफ्थ लेटर ऑफ द वर्ड कॉन्ट्रैक्ट। तो पहले फर्स्ट लिखो, फर्स्ट इज सी, सेकेंड इज ओ, देन आई एम हैविंग फोर्थ, फोर्थ इज टी, फिफ्थ इज आर, सिक्स्थ इज ए। ठीक है, तो अ मीनिंगफुल वर्ड इज मेड फ्रॉम द फर्स्ट सेकेंड फोर्थ फिफ्थ एंड सिक्स्थ लेटर ऑफ द वर्ड कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, नाउ यू हैव टू टेल व्हाट विल बी द मिडिल लेटर ऑफ दैट वर्ड। चलो सोचो और बताओ विच लेटर। टी। टी। एंड व्हाट इज द वर्ड? एंड एक्टर होगा। एक्टर। एक्टर क्या? एक्टर, ए सी टी ओ आर। ए सी टी ओ आर कैसे भाई? यस सर, वही होगा। द वर्ड इज स्टार्टिंग विथ ए, द वर्ड इज स्टार्टिंग विथ ए इज मेड। हाँ ठीक है, अ वर्ड स्टार्टिंग फ्रॉम ए, ठीक है। इन्होंने बेसिकली क्या बोला है, नाउ सी फॉर ए मोमेंट आई गॉट कैरिड अवे बाय दिस क्वेश्चन। एक बात यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे देर कैन बी टू इंटरप्रिटेशंस ऑफ दिस क्वेश्चन। जस्ट अंडरस्टैंड एंड टेल मी वेदर माई इंटरप्रिटेशन वॉज रॉन्ग और माई इंटरप्रिटेशन वॉज करेक्ट। द क्वेश्चन इज सेइंग अ मीनिंगफुल वर्ड स्टार्टिंग विथ ए
इज मेड फ्रॉम द फर्स्ट सेकेंड फोर्थ एंड द फिफ्थ एंड सिक्स लेटर ऑफ द वर्ड दिस विच ऑफ द फॉलोइंग इज द मिडिल वर्ड. अब एक बात बताओ, मैं क्या इंटरप्रेट कर रहा हूं, वॉट आई एम इंटरप्रेटिंग इज फर्स्ट लेटर ऑफ द वर्ड इज ए, आई नो द अदर लेटर्स ऑफ द वर्ड इज अकॉर्डिंग टू माई इंटरप्रिटेशन दिस इज ए सिक्स लेटर वर्ड. अकॉर्डिंग टू योर इंटरप्रिटेशन दिस इज ए फाइव लेटर वर्ड. हु इज करेक्ट? क्योंकि मैं जो सोच रहा हूं, मुझे ये समझ में आ रहा है कि पहला वर्ड तो ए है, पहला वर्ड तो ए है, लेकिन बाकी के जो लेटर्स हैं वो सी ओ टू टी आर ए अरेंज्ड इन डिफरेंट ऑर्डर्स हैं. आप लोग क्या बोल रहे हो कि सर पहला लेटर तो ए है, लेकिन एक्चुअली आप लोग क्या बोल रहे हो कि सर द लेटर्स आर सी ओ टू टी आर एंड ए एंड दे आर अरेंज टू मेक ए फाइव लेटर वर्ड, दे आर अरेंज टू मेक ए वर्ड जिसका पहला लेटर ए है. हु इज करेक्ट हियर? You are correct or I? Sir, five letter word. क्योंकि अगर हम देखें तो six letter word का middle word निकलेगा. Middle letter word. Very good. This answer was expected from all of you. Very nice. You guys have made me very happy. In fact, you have made my day today. Thank you, sir. If I am saying that this is a six letter word, then I am the biggest fool in this world. Why? क्योंकि सर इवन नंबर का मिडिल वर्ड नहीं होता. ठीक है, मान लिया एक बार आपकी इंग्लिश इतनी स्ट्रांग नहीं है, आप कंफ्यूज हो गए क्वेश्चन के लैंग्वेज से, ठीक है मान लिया. लेकिन सर इतना मैथमेटिक्स इतनी तो स्ट्रांग है ही ना कि हमें यह पता है कि सिक्स लेटर वर्ड का इवन नंबर का जो एवरेज होता है या जो मिडिल वैल्यू होती है वो थर्ड पोजीशन प्लस फोर्थ पोजीशन का एवरेज होती है. यहाँ क्या करोगे आप, क्या ओ और टी का एवरेज लेकर वर्ड लिखोगे क्या? सो माय डियर फ्रेंड, डोंट गेट कंफ्यूज्ड. ऐसे बहुत सारे मौके आएंगे जहां पे आपको कंफ्यूजन होगा. यूज योर प्रेजेंस ऑफ माइंड एट दैट स्टेज दैट आई नो विच आई नो यू गाइज हैव. तो प्रेजेंस ऑफ माइंड को यूज करो, सिक्स लेटर वर्ड को फाइव लेटर वर्ड करो. मतलब सिक्स लेटर वर्ड जो क्वेश्चन को समझ के पहली चीज जो दिमाग में आ रही है उसको फाइव लेटर वर्ड करो, क्योंकि फाइव लेटर वर्ड का ही आप मिडिल लेटर बता सकते हो. तो जो वर्ड होगा वहां पे वो एक्टर होगा, जो मिडिल वर्ड होगा, जो मिडिल लेटर होगा वो टी होगा, और जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा. क्या ये पूरा का पूरा डिस्कशन आप लोगों को समझ में आ गया? से यस और नो? यस. गुड. यस सर. ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग वर्ड ऑप्शन नंबर डी, ऑप्शन नंबर डी, ऑप्शन डी तो ये हो गया मेरा करेक्ट आंसर. ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है. अब देखो सवाल तो यही आते हैं, लेकिन जो एग्जामिनर होता है वो थोड़ा थोड़ा कंफ्यूज करता है. कैसे कंफ्यूज करता है बताता हूं. अब यहाँ पे क्या होता है कि जब हम एग्जाम देते हैं तो हम बहुत बड़ी जल्दी में होते हैं, तो हो सकता है यहाँ पे कैन नॉट आप ना पढ़ पाओ. आप कैन भी पढ़ो, पहला वाला आंसर देखो और मार्क कर दो. ये गलती मैंने की है, मैंने खुद ने ये गलती की है इसलिए बोल रहा हूं. फ्यू इयर्स बैक आई डिड दिस मिस्टेक. नो आई वॉज नॉट इन 10th स्टैंडर्ड फ्यू इयर्स बैक. That was a poor joke although. I was not in 10th standard few years back, but yes, I was giving a reasoning paper. And in that paper, I did this blunder. I did this blunder in that paper. क्या blunder किया मैंने? Sir, मैंने question को properly read नहीं किया. मैंने ये देखा कि which of the find one word which can be made from the letters in the given word. पहला option देखा, answer mark किया, आगे बढ़ गया. जब answer की आई, जब मैंने आंसर देखा तो इट वॉज वन ऑफ द सैडेस्ट डे ऑफ माई लाइफ, बिकॉज दैट क्वेश्चन दैट 0.25 मार्क्स कॉज मी लॉट ऑफ थिंग्स. दैट 1.25 मार्क्स, एक नंबर मिलता अगर करेक्ट होता तो, और 1/4 नंबर डिडक्ट हुआ फ्रॉम माई टोटल स्कोर बिकॉज इट वॉज अ नेगेटिव मार्किंग पेपर एंड इट कॉज मी लॉट. सो
डोंट डू दिस टाइप ऑफ मिस्टेक हियर, क्योंकि एनटीएससी एक ऐसा एग्जाम है, शायद एनटीएससी और आईजीएसओ दो ही ऐसे एग्जाम हैं इंडिया में जिनको देने के लिए आपको सिर्फ एक ही अटेम्प्ट मिलता है। आप जेई को भी मल्टीपल अटेम्प्ट्स में दे सकते हो, आप नीट को भी मल्टीपल अटेम्प्ट्स में दे सकते हो, लेकिन एनटीएससी को आप मल्टीपल अटेम्प्ट्स में नहीं दे सकते। तो मेरे दोस्त, दिमाग को एकाग्र करके क्वेश्चंस को सॉल्व करो, डोंट डू द मिस्टेक दैट आई डिड। चलो लेट अस मूव फर्दर। ठीक है भाई, थ्योरी के हिसाब से द चैप्टर इज ओवर। इस चैप्टर में यही चार टाइप की एक्सरसाइजेस थी। अब आप लोग बड़ी जल्दी जल्दी सवाल कर रहे हो। नाउ योर टास्क विल बी टू सॉल्व द चैप्टर्स ऑफ द टू सॉल्व द क्वेश्चंस ऑफ द चैप्टर एंड वी विल डिस्कस द क्वेश्चंस इन द नेक्स्ट क्लास। दैट इज द फर्स्ट थिंग। बट बिफोर दैट, एक क्वेश्चन मैं आप लोगों को करवाना चाहता हूं जो मुझे लगता है कि काफी अच्छा सवाल है। इस सवाल को ध्यान से देखो, मीनिंगफुल वर्ड वाले को। यू हैव 3 मिनट्स टू थिंक ओवर इट एंड टेल मी द आंसर। योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। The sawal is saying a meaningful 9-letter word is formed using all the alphabets given in the grid below. Theek hai sir. Starting with the alphabet of a corner block. Corner block ka koi bhi alphabet se chalu kar sakte hain. Moving in the clockwise direction and ending at the alphabet in the central grid. Theek hai sir. Which is the fourth alphabet of the word? ठीक, देखो भाई, चालू करते हैं। कॉर्नर वाले से स्टार्ट करना है तो कॉर्नर वाला या तो ये होगा या तो ये होगा या तो ये होगा या तो ये होगा। ठीक, एक काम करते, कॉर्नर वाले से चालू करते हैं। चलो एक काम करते हैं भाई, इस सी से चालू करते हैं। करो चालू सर। और हमको घूमना है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते। घड़ी कैसे घूमती है? ऐसे घूमती है। मेरे पेन की टिप को देखना, घड़ी जो है मेरे पेन के टिप की डायरेक्शन में घूमती है। तो घूमना शुरू करते हैं। सी पे गए, फिर सी के बाद ओ मिला, ओ के बाद एम मिला, एम के बाद फिर एम मिला, फिर ओ मिला, फिर डी मिला, फिर आई मिला, फिर टी मिला और फिर वाई मिला। तो यहां से जब मैंने इस तरीके से मैं घूमा तो मेरे को मेरा 9-letter वर्ड मिल गया। आप लोग बाकी कॉर्नर के लेटर से भी ट्राई कर सकते हैं। यहां से ट्राई करते हैं, एम एम ओ डी आई टी सी ओ वाई, कुछ नहीं मिल रहा है। यहां से चालू करो, यहां से भी कुछ नहीं मिल रहा है। तो बेसिकली द वर्ड दैट आई एम गेटिंग इज कमोडिटी, C O double M O D I T Y, चौथा लेटर पूछा है, हो गया M, M is the answer, option number D is the answer। यहाँ पे क्वेश्चन को और मॉडिफाई कर सकते थे। If the letter formed by this process is written in the reversed order, then which letter would be the fourth letter from your right? D M. Fourth letter from your right बोला बेटा। सर अगेन M ही होता। अगेन M ही होगा। अगेन M ही होगा आंसर। तो M। या आपसे ये पूछ सकते हैं, if the letter is written in the reversed order, which word letter would be the middle letter? Middle वाला letter कौन सा होता? उस केस में आंसर आपका होता ही नहीं। O। क्यों नहीं होता? O। एक मिनट, सोचा होगा कि ये इवन है, इसीलिए किसी ने बोला होता ही नहीं बेटा। नहीं नहीं सर, नहीं सर, नहीं सर, सॉरी सर। बेटा ऐसी गलती मत कर। होता क्यों नहीं होता? बेटा ऐसी गलती, मुझे ये इवन दिखा इसलिए। नहीं बेटा ऐसी गलती मत करो प्लीज। ठीक है, तो सॉल्व द चैप्टर्स क्वेश्चन, वी विल डिस्कस द क्वेश्चंस क्विकली इन द नेक्स्ट क्लास। वैसे ज्यादा कोई गलती दिक्कत होनी नहीं चाहिए, अगर हुई तो नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और आगे बढ़ेंगे। We will start the next chapter day after tomorrow. I hope ये chapter आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ठीक है, अगर किसी को नहीं समझ में आया है तो पूछ लेना, कोई doubt हो तो पूछ लेना। ठीक है, so this was all about chapter number 1 of your mental